इंस्टेंट एक्सप्रेस में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। डे 8 टू 14 मार्च 2020 यानी 8 से 14 मार्च तक जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं, आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में एक पीडीएफ की लिंक दी हुई है। आप वहां से उसे डाउनलोड कर कर लगभग 50 क्वेश्चन उसमें सम्मिलित किए गए हैं। आप उसे डाउनलोड कर कर पढ़ सकते हैं। इस वीडियो के नीचे एक लिंक मिलेगी आपको, वहाँ से जाकर आप इस सारे 50 क्वेश्चन को आप बड़ी आसानी से पढ़ सकते हैं। इसमें आपको 50 क्वेश्चनों को सम्मिलित किया गया है। इसे आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर इसे डाउनलोड कर कर आप अपने लिए नॉलेज इकट्ठा कर सकते हैं। इसमें 50 क्वेश्चनों को और बहुत अच्छे एवं जो एग्ज़ाम में हमेशा पूछ ही लिए जाते हैं, ऐसे क्वेश्चन को इसमें शामिल किया गया है। आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाकर एक लिंक होगी डाउनलोड पीडीएफ लिंक की, वहां जाकर आप इसे निःशुल्क में इसे डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।